हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आशा करता हूं आप सब ठीक होंगे। मैं मनीष स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल एग्ज़ाम जस्ट में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं टाइपिंग की अपनी रिस्पॉन्स शीट के बारे में। मैं अपनी आपको खुद की जो रिस्पॉन्स शीट है वो दिखाऊंगा। और पहले जो मुझे है वो डिसक्वालीफाइड कर दिया गया था, नॉट क्वालिफाइड कर दिया गया था। उसके बाद मैंने जब आरटीआई लगाया तो उससे पहले ही जो आपका रिज़ल्ट है जब रिवाइज्ड हुआ चंडीगढ़ जोन का, तो उसमें फिर मुझे क्वालिफाइड दिखा दिया। तो मैं अभी आपको अपनी जो है रिस्पॉन्स शीट भी दिखाने वाला हूं। और उसके अंदर जो मेरी स्पीड है वो 54.32 वर्ड पर मिनट बन रही थी। फिर भी मुझे जो पहले रिज़ल्ट आया था आपका 4 तारीख को, उसके अंदर मुझे फेल कर दिया गया था। उसके बाद मुझे जो 15 तारीख में रिज़ल्ट आया है रिवाइज होगा, उसमें मुझे पास किया गया है। तो चलते हैं, देखते हैं रिस्पॉन्स शीट क्या कहती है। ये आप देख सकते हैं, ये मेरा फ़ोटो है और ये मेरा नाम है। और बोर्ड जो है हमारा जोन जो है चंडीगढ़ जोन है। और मेरी जो टाइपिंग हुई थी 4th शिफ्ट के अंदर 12 अगस्त को। तो मैं आपको दिखा देता हूँ इसके अंदर मेरी कितनी मिस्टेक्स हुई हैं। हम मिस्टेक्स भी काउंट करेंगे और कितनी स्पीड आई है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ से जो है हम अपना पैराग्राफ जो मैंने है स्टार्ट किया था। और मेरी 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 और ये लास्ट में जो मेरी है 23 गलतियां जो हैं मेरी हुई थी। और ये देख सकते हैं आप मेरा किस तरीके से इन्होंने कैलकुलेट किया है। ये जो वर्ड पर मिनट ये लिखा गया है ये बाद में लिखा गया है, क्योंकि इसका पेन अलग है। ये रेड पेन से लिखा हुआ है। इसका मतलब जो पहले रिजल्ट आया था उसमें मेरी जो कॉपी है, रिस्पॉन्स शीट है, वो चेक नहीं की गई थी। तो आप देख सकते हैं जो मेरे टोटल टाइप कैरेक्टर हैं यानी कि स्ट्रोक हैं वो 2716 हैं। लेकिन मेरे अकॉर्डिंग जो थे वो 2734 थे। वो तो चलो कोई बात नहीं। तो फाइनल जो मेरे की स्ट्रोक थे 2716 थे। और टोटल मेरे जो वर्ड टाइप थे वो 543.2 थे। और मेरी 5% मिस्टेक जो हैं वो नेगलेक्ट होती है यानी कि 27.16। और मेरी जो फुल मिस्टेक आई हैं वो आई हैं मेरी 23। और मेरी हाफ मिस्टेक जो आई है वो 1। और मेरी टोटल मिस्टेक अगर काउंट करते हैं तो 23.5। और मेरी जो इग्नोरेबल मिस्टेक थी वो थी 27.116। तो इसका मतलब मैंने जो है 3.66 गलतियां जो हैं वो कम की हैं, जिस वजह से जो मेरा स्पीड आया है उसमें से नेगेटिव मार्किंग नहीं हुई है बिल्कुल भी। और जो मेरी स्पीड आई है वो आप देख सकते हैं 54.32 वर्ड पर मिनट। ये लाल पेन से इन्होंने बाद में लिखा है। और ना ही मेरी शीट पर कोई क्वालिफाई लिखा हुआ है, ना ही कोई डिसक्वालीफाइड लिखा हुआ है। लेकिन एक दो कैंडिडेट की और उन्होंने आरटीआई लगाया था तो उनकी जो शीट है उन पर क्वालिफाइड और नॉट क्वालिफाइड लिखा हुआ है। तो किस तरीके से इन्होंने चेक किया है, किस तरीके से इन्होंने चेक नहीं किया है, वो तो यही जाने। लेकिन फाइनली जब 15 तारीख को रिजल्ट आया था तो उसके अंदर रिवाइज रिजल्ट में मेरा स्टेटस जो है वो इन्होंने क्वालिफाइड कर दिया था। लेकिन उससे पहले मैं 6 नवंबर को ही अपनी आरटीआई जो है लगा चुका था। तो आप देख सकते हैं मेरी स्पीड कितनी है। अगर आपको भी अपनी रिस्पॉन्स शीट चाहिए तो आरटीआई आपको लगाना होगा। वैसे आपको जो है रिस्पॉन्स शीट नहीं मिल पाएगी। तो इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।